अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वसीम और आप देख रहे हैं वसीम टेक्नोलॉजी। आज आप दोस्तों के सामने एक नई वीडियो लेकर हाज़िर हूँ जिसमें हम पुरानी एक डेड बैटरी को 12 वोल्ट की जो कि है फटकड़ी के ज़रिए मरम्मत करने की यानी कि रिकंडीशन करने की कोशिश करेंगे। तो आए फिर शुरू करते हैं। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के आइकन को दबा दें। जी तो शुरू करते हैं। ये सबसे पहले आपको ये फटकड़ी नज़र आ रही होगी। फटकड़ी जो कि मैं लेके आया हूँ बाज़ार से 60 रुपये किलो के हिसाब से। 1 किलो फटकड़ी आपने लेनी है और उसको इस तरह बारीक बारीक पाउडर बना लेना है। ये आपके सामने मैं उसको पीस रहा हूँ और उससे पाउडर बना रहा हूँ। ये एक बैटरी है 12 वोल्ट की जो कि बिल्कुल डेड हो चुकी है, जो कि अभी आपके सामने इसको हम चेक करते हैं कि ये कितने वोल्ट दिखा रही है। ये आपके सामने इसको पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल पे हमने वोल्ट मीटर लगाया है और 10.8 तकरीबन ये शो कर रही है। जी तो दोस्तों, अभी आपके सामने इस बैटरी को हम पूरी एहतियात के साथ हाथों पे ग्लव्स डाल के तमाम इसकी ऊपर से ढक्कन उतार रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता इसके अंदर जितना भी तेज़ाब है उसको बहाकर इसको बैटरी को खाली कर रहे हैं, जो कि सबसे हमारा पहला और इंतहाई ज़रूरी अमल है। अब इस बैटरी आपके सामने धीरे धीरे खाली हो रही है, इसको मुकम्मल खाली करना है और तमाम तेज़ाब इसमें से निकाल लेना है। ये तो दोस्तों अब आपके सामने मैं आपको सेल के अंदर से दिखाता हूँ कि इस बैटरी की अंदरूनी कंडीशन क्या है सेलों की, जो कि आपको नज़र आ रही होगी। कैमरे की आंख आपको दिखा रही है कि बैटरी अंदर से इसके काफ़ी बुरी हालात हैं। इसके तकरीबन तमाम सेल इसके फट चुके हैं और ख़राब हालत में हैं और ये तकरीबन मुकम्मल डेड है और इसका बैकअप टाइम ना होने के बराबर है। इसलिए आज हम कोशिश करेंगे कि इसको फटकड़ी के ज़रिए रिकंडीशन करें, ये जो कि एक नया तरीक़ाकार होगा। तो देखते हैं कि बैटरी रिकवर होती है कि नहीं। सबसे पहले इसके अंदर आपने पानी के ज़रिए इस तमाम बैटरी को धो लेना है। बारी बारी तमाम सेलों में हम इसके पानी डालेंगे, अच्छी तरह इसको फुल करके। आम ये घर का पानी है, नलके के ज़रिए ट्यूब लगाकर हमने तमाम सेलों में पानी भर के अच्छी तरह हिला के इसको खाली करेंगे और ये अमल कई बार करेंगे। एक बार से ये बैटरी साफ़ होने वाली नहीं है। कम से कम 5 से 10 दफ़ा आपने बैटरी को भरना है और अच्छी तरह हिलाने के बाद खाली करना है। और ये सफाई सबसे ज़रूरी है क्योंकि बैटरी बार बार इस्तेमाल होने की वजह से और चार्ज डिस्चार्ज होने की वजह से इसके सेल बहुत बुरी हालत में होते हैं और उनके ऊपर कार्बन जम जाती है, जो कि भी आपको नज़र भी आएगी ब्लैक ब्लैक। इसमें से जब हम पानी निकालेंगे तो निकलेगी। तो आपके सामने ये पानी भरने के बाद हम इसमें से पानी निकाल रहे हैं। हाथों पर ग्लव्स लाजमी डालने क्योंकि ये जो इसके अंदर एसिड होता है ये बहुत ख़तरनाक होता है, कि आपके हाथों को डैमेज कर सकता है। मुकम्मल एहतियात के साथ आपने इसको उल्टना है और बैटरी में से तमाम पानी निकाल देना है। ये आपके सामने बैटरी को हिला रहे हैं, ये देखें ये कार्बन निकल रहा है ब्लैक कलर में, जो इसकी प्लेटों के ऊपर लग चुका था। ये बैटरी आहिस्ता आहिस्ता सब साफ़ हो रही है। अब दोबारा हम इसमें पानी डालेंगे और यही अमल कई बार दोहराएंगे। ये आपके सामने दोबारा पानी डाला जा रहा है, जो कि आम घर का पानी है। इस पानी डालने का सिर्फ एक ही मकसद है कि बैटरी की तमाम सेल अच्छी तरह वाश हो जाएं और किसी किस्म का कोई कार्बन भी प्लेटों के ऊपर ना रहे, क्योंकि बार बार चार्जिंग डिस्चार्जिंग की वजह से बैटरी की हालत बहुत बुरी हो चुकी है। ये तकरीबन 1.5 साल पुरानी बैटरी है और सोलर पर ये इस्तेमाल होती रही है, लेकिन अब मुकम्मल तौर पर डेड हो चुकी है और इसका बैकअप टाइम ख़त्म हो चुका है। तो अभी आपके सामने पानी, थोड़ा सा पानी पहले डालना है, उसके बाद तमाम सेलों में ये बेकिंग सोडा है जो कि 1 से 1.5 चम्मच आपने तमाम सेलों में बारी बारी डालना है। ये आपके सामने एक सेल में हम डाल रहे हैं। इसका मकसद सिर्फ ये है कि ये सेलों को मुकम्मल साफ़ कर देता है और उसके अंदर से जो पहले इसके अंदर एसिड डला हुआ था उसके असरात ख़त्म कर देता है। ये बिल्कुल एसिड का एक किस्म का आप सब कह सकते हैं कि अपोजिट उसके केमिकल है, जो उसके केमिकल के तमाम एसिड के असरात हैं उनको ख़त्म करेगा और बैटरी को साफ़ भी करेगा। ये आपके सामने तमाम सेलों में
बारी बारी हम मीठा सोडा डाल रहे हैं और ये इसकी कीमत 50 रुपये है और ये आधा तकरीबन इस्तेमाल होगा और आधे से ज़्यादा बच भी जाएगा, यानी कि तकरीबन 100 रुपये में हम ये बैटरी रिकंडीशन करने का तजर्बा कर रहे हैं, जो कि आप लोगों के सामने जारी है। ये भी अगले सेल में हम डालने लगे। इस सेल में भी मीठा सोडा डालेंगे। ये आपके सामने 1 चम्मच भर के हमने डाल दी है, फुल भर के डाला है और धीरे धीरे तमाम उसके अंदर डालना है। अब आखिरी सेल, इसके अंदर भी हम यही काम करेंगे, मीठा सोडा डाल के धीरे धीरे उसके अंदर कीफ के ज़रिए मीठा सोडा डाल देंगे। इसके बाद तमाम सेलों में दोबारा पानी भरेंगे, जो कि आप देख रहे हैं, आपके सामने ये सारी कार्रवाई हो रही है। ये अब बारी बारी हम तमाम सेलों में पानी डालने लगे और इनको पूरा भर देना है। वो आपके सामने देखें, जैसे जैसे हमने इनको भरना शुरू किया उनके अंदर से झाग बनना शुरू हो गई है और इस झाग के अमल से तमाम सेल अच्छी तरह साफ़ हो रहे हैं। प्लेटों के ऊपर लगा हुआ जितना भी कार्बन होता है वो उतरना शुरू हो जाता है और अच्छी तरह साफ़ होना शुरू हो जाती हैं। ये सफाई का अमल बहुत ज़रूरी है। इसके बाद ही बैटरी कुछ हद तक रिकवर हो सकती है, जो कि हम कोशिश करेंगे और आपको बाद में मुकम्मल उसकी वीडियो भी दिखाएंगे कि बैटरी कितने % तक रिकवर हुई है और कैसा काम कर रही है। अभी तमाम सेलों में डाल के ये कम से कम आपने आधा घंटा इसको रहने देना है यूँ ही, यानी कि तमाम सेलों में सबसे पहले मीठा सोडा डालना है, फिर पानी से उनको भरना है और आधा घंटा बैटरी को छोड़ देना है। आधे घंटे बाद हम दोबारा यहीं से शुरू करते हैं। ये आपके सामने एक बाल्टी मैंने ली है जिसमें गर्म पानी डाला है, बिल्कुल उबलता हुआ। उसके अंदर जितना हमने चूरा किया हुआ फटकड़ी रखी हुई थी वो तमाम चूरा की हुई फटकड़ी इसके अंदर डालेंगे, थोड़ी थोड़ी करके डालते जाएंगे और बाल्टी को हलाते जाएंगे ताकि ये बहुत अच्छी तरह इसके अंदर मिक्स हो जाए और कोई कमी ना रहे। इतने हमने इसके अंदर ये फटकड़ी का पाउडर डालना है जिसके बाद मज़ीद उसके अंदर घुलना ख़त्म हो जाए, यानी कि तय में बचना शुरू हो जाए, तब तक हम इसके अंदर डालते जाएंगे। ये आपके सामने गर्म पानी में डाल रहे हैं, धुआं निकल रहे हैं, भाप ऊपर आ रही है और ये हम इसका पानी के लिए तेज़ाब तैयार कर रहे हैं। पानी के ज़रिए बैटरी का तेज़ाब हम बना रहे हैं और ये फटकड़ी इस्तेमाल कर रहे हैं। अब देखें ये किस हद तक रिकवर होती है। अब दोबारा ये आपके सामने बैटरी है जो कि मुकम्मल साफ़ हो चुकी है, उसमें से तमाम पानी हमने निकाल दिया, अच्छी तरह सेलों की सफाई की है, जो कि आपको नज़र आ रहे होंगे सेल काफ़ी हद तक साफ़ हो चुके हैं। अब इसके अंदर हम ये फटकड़ी वाला पानी कीफ लगाकर तमाम पानी इसके अंदर डाल देंगे। कीफ लगा लिया हमने आपके सामने और ये फटकड़ी वाला पानी पहले सेल में डाला जा रहा है। अब दूसरे सेल की बारी आ गई है और पानी उतना ही बनाना है जितना कि एक बैटरी में आता है। ये फिनिक्स 110 एम्पेयर की बैटरी है जिसमें तकरीबन 1 लीटर वाली मुकम्मल बोतल पानी की आ जाती है। थोड़ा सा ज़्यादा आ जाता है, 1 लीटर तो कम से कम आता ही है। पानी तकरीबन उतना ही बनाएं जितना आपने इस्तेमाल करना है, यानी कि 1 लीटर पानी और 1 किलो ही फटकड़ी उसमें इस्तेमाल करें और उसका पाउडर बना के अच्छी तरह मिक्स करके ये आपके सामने हम इसमें डाल रहे हैं, तमाम सेलों को भर रहे हैं। ये आपके सामने अब अगले सेल में पानी डालेंगे। ये इसमें भी पानी भरा गया। पानी का लेवल आपने अच्छी तरह चेक करना है। बैटरी के ऊपर 2 लकीरें बनी होती हैं, एक नीचे वाली लकीर जो होती है वो कम से कम उतना पानी होना चाहिए और ऊपर वाली लकीर जो है उस तक पानी आपने भरना होता है। तो कोशिश यही करें कि ऊपर वाली पानी जो लकीर है वहाँ तक पानी हमेशा आपकी बैटरी में मेंटेन रहे, ताकि जब भी बैटरी चार्ज हो रही हो
तो उसके सेल डैमेज ना हो, जो कि इस्तेज़ाब वाली बैटरी का सबसे अहम जुज़ है। ये मेंटेन तभी रह सकती है कि आप कम से कम पानी का लेवल इसके अंदर अच्छी तरह मेंटेन रखें। ये आपके सामने अब हमने पानी भरने के बाद इसके मीटर लगा के चेक किया तो 10.78 तकरीबन आ रहे थे। ये अभी इसको हम चार्जिंग पे लगाने लगे हैं, चार्जिंग पे लगा लिया और ब्रेकर ऑन कर दिया है, सोलर ब्रेकर। अब जैसे ही ऊपर से कंट्रोलर हमारा अल्हम्दुलिल्लाह ऑन होगा तो इधर एकदम वोल्टेज बढ़ जाएंगे। ये आपके सामने 15 से तक गया है, फिर 14 तक शुरू हो गया है। 1.5 एम्पेयर इसको सिर्फ बैटरी, क्योंकि लोड नहीं है, सिर्फ इस बैटरी को चार्ज करना है, तो इसलिए 3 से 4 एम्पेयर से ये बैटरी चार्ज होना शुरू हो गई है। सिंगल बैटरी पे अभी इसको हमने स्टार्ट कर दिया है और थोड़ी देर बाद तकरीबन 20 मिनट इसको चार्ज करने के बाद इसकी कंडीशन फिर देखते हैं कि ये कितनी चार्ज हुई है, कितने वोल्ट इसके ऊपर आए हैं। ये आपके सामने अब चार्जिंग का लेवल भी बढ़ रहा है, 4 साढ़े 4 सोलर से आ रहे हैं और बैटरी को तकरीबन 7-8 एम्पेयर जा रहे हैं। अब 5 एम्पेयर पे आ गई है बैटरी, 5.5 एम्पेयर तकरीबन बैटरी को जा रहे हैं, जो कि वोल्ट और एम्पेयर मीटर शो कर रहे हैं। उसके बाद हमने इन दोनों बैटरीज़ को, इस बैटरीज़ को चेक किया है तो 11.86, ये तकरीबन 20 मिनट बाद हम दोबारा चेक कर रहे हैं। इस वक्त दिन के तकरीबन 2:10 हो चुके हैं और 11.8 तक बैटरी पहुंच चुकी है। सोलर बंद करने के बाद ही हमने इसको वोल्टेज दोबारा चेक किए थे। ये अब दोनों बैटरियों को हमने पैरेलल में कर दिया, पॉजिटिव को पॉजिटिव के साथ और नेगेटिव को नेगेटिव के साथ कनेक्ट करके हमने इन दोनों बैटरियों को पैरेलल कर दिया। जो सोलर से पॉजिटिव की एक तार आ रही है वो पहली बैटरी के साथ और नेगेटिव की तार जो आ रही है वो दूसरी बैटरी के नेगेटिव के साथ टच की है, यानी कि एक ही बैटरी से चार्जिंग नहीं हो रही, बल्कि दोनों बैटरियों को पैरेलल करने के बाद भी हमने ये रखा है कि दोनों बैटरियों को एक एक पैनल से निकलने वाला टर्मिनल टच हो। शुक्रिया। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर कोई भी आप लोगों के दिल में सवाल हो तो कमेंट्स करके पता कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।